सुबह जल्दी से उठते ही मैंने की कोलगेट। तो गाइज उसके बाद मेरी वाइट कलर की कैप ज़्यादा गंदी हो रही थी तो मैंने उसको धुल दिया। तो गाइज थोड़ी देर बाद कैप को मैंने ड्राई कर दिया वॉशिंग मशीन में। फिर गाइज मैं फिर गया जल्दी से नहाने अपनी छत पे एक शैम्पू लेके। फिर गाइज जल्दी से नहाने के बाद मैंने बनाई चाय पत्ती चीनी और 1 घंटी दूध डाल के चाय बनाई मस्त सी। और गाइज जल्दी से चाय मेरी बन भी गई थी। तो गाइज मैंने चाय डालने लगा फिर जल्दी से एक कप में अपने फेवरेट वाले और एक गिलसिया में। तो गाइज जल्दी से चाय डाल के फिर मैंने कान्हा जी को भी अपने चाय रख दी।